गुड मॉर्निंग क्लास 11। दिस इज योर सब्जेक्ट अकाउंटेंसी, चैप्टर नंबर 9, जर्नल, लेक्चर नंबर 13। बेटा, इन आवर लास्ट लेक्चर वी हैव डन टिल क्वेश्चन नंबर 17। लेट्स स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 18 नाउ। You have to read the question first. One by one we will solve these transactions. So our first transaction is purchased timber from Kuldeep Kumar for cash 2000 and for credit 10,000. So its entry will be purchases account debit to Kuldeep Kumar to cash, or we can say purchases account debit to cash to Kuldeep Kumar. Beta, if any name is given, I told you na, you will have to write name then in entry, and if it is given like cash, so we will write cash. Fine. So jo credit pe sale kiya hai, jo bhi purchase kiya hai, uske liye hum us person ka naam likhte hain. तो एंट्री विल बी परचेजेस अकाउंट डेबिट 12,000 टू कैश 2,000 टू कुलदीप कुमार अकाउंट 10,000 एंड नरेशन विल बी गुड्स परचेज फॉर कैश एंड क्रेडिट। फाइन। सेकेंड एंट्री इज इट्स गिवन, बेटा दिस क्वेश्चन इज गिवन इन योर बुक ऑन पेज नंबर 9.71। फाइन। सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड इलस्ट्रेशन इज पेड टू कुलदीप कुमार इन फुल सेटलमेंट ऑफ हिज अकाउंट 9,950। वी हैव टू पे टू हिम 10,000, बट वी हैव पेड 9,950। तो 10,000 में से ये अमाउंट डिडक्ट करेंगे, आपका आंसर आएगा 50। तो 50 रुपीज इज डिस्काउंट रिसीव्ड। हमने कैश पे किया, कैश हैज गोन आउट फ्रॉम द बिजनेस, दैट्स व्हाई वी विल क्रेडिट कैश अकाउंट टू कैश अकाउंट 9,950 टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट 50 एंड डेबिट करेंगे कुलदीप कुमार अकाउंट को। सो फाइनली द एंट्री विल बी कुलदीप कुमार अकाउंट डेबिट 10,000 टू कैश अकाउंट 9,950 टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट 50 रुपीज एंड नरेशन इज कैश पेड टू कुलदीप कुमार इन फुल सेटलमेंट। Now third entry is they have said paid rent in advance. Beta, whenever rent is due, that means outstanding, but if we have paid it in advance, that means prepaid. हमने rent prepaid किया है, prepaid rent account को debit करेंगे, because rent is our expense ना, to cash account. हमारा business में से cash गया तो cash account को credit करेंगे. तो the entry will be prepaid rent account debit 10,000 to cash account 10,000 and narration is rent paid in advance. Fine. Next entry is purchase machinery for 1 lakh by check and carriage pay kiya 2,000 ka and installation charges 1,000 in cash. Fine. Carriage or इंस्टॉलेशन तो कैश में पे किया है, फाइन, और मशीनरी परचेज की है चेक में, तो चेक के थ्रू पेमेंट हुई है तो आर बैंक अकाउंट विल बी डिक्रीज बाय 1 लाख, तो वी विल डू टू बैंक अकाउंट 3 रुपीज 1 लाख। कैश हैज गोन आउट फ्रॉम द बिजनेस 4 रुपीज 3,000, दैट्स व्हाई वी विल क्रेडिट टू कैश अकाउंट विद ₹3,000 एंड मशीनरी अकाउंट विल बी डेबिटेड एज यूजुअल। वी हैव डन दीज एंट्री सो मेनी टाइम्स। So finally the entry will be machinery account debit 1,03,000 to bank account 1 lakh to cash account 3,000 and narration is machinery purchased and expenses paid. Fine. Now the next entry is purchased goods for 50,000 from Govind and sold it to Manohar for 60 rupees
5,000. बेटा वी हैव परचेज गुड्स फ्रॉम गोविंद एंड सोल्ड इट टू मनोहर लाल. फाइन मनोहर लाल. तो वी विल डू सेपरेट सेपरेट एंट्री फॉर परचेज एंड सेल बिकॉज नो कॉमन टर्म इज देयर. सो फर्स्ट एंट्री फॉर परचेज, परचेजेस अकाउंट डेबिट टू गोविंद अकाउंट 50,000 एंड नरेशन इज गुड्स परचेज फ्रॉम गोविंद. And second entry is for sales, Manohar Lal's account debit 65,000 to sales account and narration is goods sold to Manohar Lal. Fine. And we will do total of both the side, that will do, that will become 2,50,000 debit and credit as well. Fine beta, understood this question? It's very easy. These are very easy transactions that are going on. You have to pass entries only, general entries for particular transactions. Fine. So let's start question number 19. These entries that are going on, we have done a lot of times in our previous questions. So if you have revised that questions well, it will be very easy for you. Fine. So question number 19 is first part. First transaction, purchased machinery for 20,000 and paid 200 for its carriage. Machinery account debit 20,200 because machinery ki amount plus carriage ki amount to cash account 20,200. And finally, the narration will be machinery purchased and paid for carriage. Fine. Second one is received a check of 4,850 from X in full settlement of his account of 5,000. Check was immediately deposited into bank. तो किससे मिला check? X से, तो X will be credited. Bank में पैसे submit करा दिए, deposit करा दिए, तो bank account will be debited. एंड हमने 5,000 कराने थे. फाइन, एक्स ने हमें 5,000 देने थे, एक्स ने दिए हैं 4,850. इसका मतलब 150 रुपीज हमने उसे क्या दिया? डिस्काउंट दिया, जो क्या होगा? डिस्काउंट अलाउड अकाउंट. डिस्काउंट अलाउड अकाउंट को क्या करते हैं? डेबिट या क्रेडिट? इट विल बी डेबिटेड. फाइन. So finally, the entry will be bank account debit, discount allowed account debit, bank account with rupees 4,850. Discount allowed account will be debited with rupees 150 to X account, that will be 5,000. Fine. And the narration is check received from X in full settlement. Now next entry is received by check first and final payment of 60 paise in a rupee from Y who orders 10,000. They are saying Y ने हमें cash देना था, लेकिन Y ने हमें 60 paise मतलब 60% दिया है. Y ने how much Y has to pay to us? 10,000. Y has given us 6,000. 60% of 10,000 will be 6,000 ना? तो बाकी जो नहीं दिए वो क्या होंगे? Bad debts? Bad debts होंगे ना बेटा? Understood this term? Now finally the entry will be जो cash में दिया उसे cash को debit करेंगे. Cash account will be debited with rupees 6,000. Bad debts account debited will be with rupees 4,000 to Y's account with rupees 10,000. And narration will be cash received and bad debts written off. Fine. Fourth one is sold goods to Z for rupees 10,000 at a trade discount of rupees 20%. मतलब entry will be with rupees 8,000. 10,000 का 20% 2,000. 10,000 minus 2,000 8,000 will be there. So finally the entry will be with rupees 8,000. Fine. First of all, we will do the entry with rupees 8,000. Z's account debited to sales account 8,000.
एंड इन नरेशन विल बी गुड्स सोल्ड टू जेड ऑन क्रेडिट. फाइन. एंड नाउ सी नेक्स्ट टर्म. नेक्स्ट डे चेक वॉज रिसीव्ड फ्रॉम हिम आफ्टर डिडक्टिंग 5% कैश डिस्काउंट. 8000 का 5% कितना होगा बेटा? 400. तो 400 विल बी आर डिस्काउंट अलाउड. रिमेनिंग अमाउंट हमें रिसीव हो गई किसके थ्रू? हुई चेक के थ्रू. तो चेक वॉज इमीडिएटली डिपोजिटेड इनटू बैंक. और चेक जो है वो बैंक में डिपोजिट भी करा चुके हैं हम. तो हमारा बैंक अकाउंट विल बी डेबिटेड विद रुपीज 7600. डिस्काउंट अलाउड अकाउंट विल बी डेबिटेड विद रुपीज 400 टू जेड्स अकाउंट विद रुपीज 8000. फाइन. एंड द नरेशन विल बी चेक रिसीव्ड इन फुल सेटलमेंट. Before starting fifth entry, we have to see this working note, calculation of amount of goods sold to Manoj. ठीक है. See बेटा, goods costing 20,000 sold to Manoj at a profit of 20% on cost, less 10% trade discount. They are saying 20,000 का सामान हमने 20% cost पर बेचा. तो 20,000 का 20% सबसे पहले लिखेंगे cost price, वो होगा आपका 20,000. एट प्रॉफिट कितना हुआ 20,000 का 20%? 4,000. तो आपका इनवॉइस प्राइस जिस एक्चुअल प्राइस पे उसने बेचा वो है 24,000. फाइन बेटा. अब ट्रेड डिस्काउंट. ट्रेड डिस्काउंट कितना है ये? 10%. 10% किसका कैलकुलेट करेंगे? 24,000 का 10%. ये होगा आपका 21,600. फाइन. नाउ वी विल डू द एंट्री. Manoj account debit to sales account and the amount will be 21,600. Fine. And the narration will be goods sold to Manoj. Total of debit and credit will be 72,800. Understood these entries? Before doing fifth entry, you have to prepare working note so that it will be clear to us. Fine. How this amount is there? 21,600. Fine. So let's start our next question. Question number 20th. It is also given in your book on page number 9.72. Fine. So they have asked you to solve these journal entries. You have to do journal entries for this. Beta, this question number 20 has some entries. Fine, which are related to some concept given in your book on page number 9.40. Fine. Page number 9.40 निकालिए पहले. देखिए, first है drawing in goods. जब भी businessman जो proprietor है वो business में से goods निकालता है अपने personal use के लिए तो उसको बोलते हैं drawings. तो उसकी entry क्या होगी? Drawings account debited to purchase account. Fine. Purchases account. सेकेंड एंट्री है बेटा आपकी गुड्स गिवन अवे एज चैरिटी. जब हम सामान जो है अपने बिजनेस का गुड्स जो है वो चैरिटी में दे देते हैं तो एंट्री विल बी गुड्स तो जा रहे हैं ना हमारे बिजनेस में से. फाइन. सो परचेजेस अकाउंट विल बी क्रेडिटेड हियर. फाइन. एंड चैरिटी अकाउंट विल बी डेबिटेड हियर. क्योंकि गुड्स जा रहे हैं तो डेफिनेटली चैरिटी अकाउंट को डेबिट करेंगे ना, बिकॉज चैरिटी हमारा क्या है? एक्सपेंस है. So here charity account will be debited to purchases account. Fine. Goods given away as charity. Next one is beta goods distributed as free sample. हम free sample कब देते हैं किसी को? अपने product की advertisement करने के लिए देते हैं ना? Advertisement करने के लिए देते हैं ना अपने product की? So the entry will be if we have distributed goods as free sample. Then the entry will be advertisement expenses account debited to purchases account. Fine.
एंड बेटा इफ देयर इज, फोर्थ एंट्री देखी, एनी लॉस ऑफ गुड्स बाय थेफ्ट और लॉस बाय फायर, देन डेफिनेटली लॉस तो हुआ है, लॉस को हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं ना, तो एंट्री विल बी लॉस बाय थेफ्ट अकाउंट डेबिट, लॉस बाय फायर अकाउंट डेबिट टू परचेजेस अकाउंट. फाइन, अंडरस्टूड बेटा? सो नाउ लेट्स स्टार्ट दिस टाइप ऑफ एंट्री. दिस इन केस ऑफ गुड्स वर इंश्योर्ड, आई विल टेल यू लेटर ऑन, बिकॉज दिस क्वेश्चन नंबर 20 इज रिलेटेड टू दीज एंट्रीज. फाइन, वट एवर आई टोल्ड यू. सो फर्स्ट एंट्री, गुड्स वर डिस्ट्रॉयड बाय फायर. फाइन, गुड्स वर डिस्ट्रॉयड बाय फायर इज गिवन ऑन पेज नंबर 9.41. तो जब भी गुड्स फायर से डिस्ट्रॉय होते हैं तो हम एंट्री क्या करते हैं, लॉस बाय फायर अकाउंट डेबिटेड टू परचेजेस अकाउंट 50,000. फाइन, एंड द नरेशन विल बी गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर. फाइन बेटा, क्योंकि लॉस बाय फायर या लॉस बाय थेफ्ट हमारा क्या है, लॉस है, और लॉस को हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, परचेजेस को हम क्रेडिट करेंगे इसमें. फाइन, नाउ सेकेंड वन इज, देखिए, गुड्स वर्थ रुपीज 18,000 डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल एंड 20,000 वर गिवन अवे एज चैरिटी इन कैश. वो कह रहे हैं हमने 18,000 के गुड्स जो है वो फ्री सैंपल के फॉर्म में दी. तो जब भी हम, वेन एवर वी गिव फ्री सैंपल, वो हम किस लिए देते हैं, एडवर्टीजमेंट के लिए देते हैं ना, तो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस को हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, क्योंकि फ्री सैंपल जो हमने दिए हैं वो हमने तो बेटा प्रोडक्शन किया है ना उनका, वो गुड्स हमारे बिजनेस में से तो गए हैं ना, तो वो एक्सपेंसेस, वो एक्सपेंसेस को हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं ना, तो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिटेड टू परचेजेस अकाउंट हाउ मच, 18,000. एंड नरेशन विल बी गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स. फाइन, एंड इसमें ही एक और एंट्री है कि 20,000 को चैरिटी इन कैश, हमने चैरिटी दी वो भी कैश में. अगर हम नॉर्मल चैरिटी गुड्स में, गुड्स को चैरिटी में देते हैं तो हम करते हैं एंट्री चैरिटी अकाउंट डेबिट टू परचेजेस अकाउंट, लेकिन जब हमने चैरिटी कैश में की है तो हम करेंगे चैरिटी अकाउंट डेबिटेड 20,000 टू कैश अकाउंट. सो एंड फाइनली द नरेशन विल बी कैश गिवन अवे एज चैरिटी. फाइन, अंडरस्टूड बेटा? So the next entry is goods worth 20,000 and cash worth rupees 5,000 were given away as charity. ये अभी हमने किया, 20,000 के goods और 5,000 का cash हमने charity में दिया है. तो जब हम goods charity, whenever we give goods to charity, fine, goods charity में देते हैं तो हम entry करते हैं क्या, थर्ड ट्रांजेक्शन यू सी, थर्ड पॉइंट हमारा रह गया था, वो हम अभी कर लेते हैं, उसके बाद चैरिटी वाला पोर्शन करेंगे. दे आर सेइंग गुड्स वर्थ रुपीज 25,000 एंड कैश वर्थ रुपीज 40,000 टेकन अवे बाय द प्रोप्राइटर फॉर पर्सनल यूज. आई टोल्ड यू दिस एंट्री ऑन गिवन ऑन पेज नंबर 9.40 आपकी बुक में गिवन है. देखिए, जब हम ड्रॉइंग्स करते हैं गुड्स में, जब हम गुड्स निकालते हैं बिजनेस में से अपने पर्सनल यूज के लिए, तो एंट्री विल बी ड्रॉइंग्स अकाउंट डेबिटेड टू परचेजेस अकाउंट. बट यहाँ पर हमने कैश भी निकाला है बिजनेस से, कैश भी विड्रॉ किया है प्रोप्राइटर ने, हम अपने आप को प्रोप्राइटर मान के चल रहे हैं, दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू हम. फाइन, आई एम यूजिंग दिस वर्ड हम. सो ड्रॉइंग्स गुड्स के लिए तो हम यूज करेंगे परचेजेस, और कैश के लिए कैश. फाइन, नाउ द एंट्री विल बी ड्रॉइंग्स अकाउंट डेबिटेड 65,000 टू कैश अकाउंट, 40,000 टू परचेजेस अकाउंट 25,000. फाइन, एंड द नरेशन विल बी गुड्स एंड कैश विथड्रॉन फॉर पर्सनल यूज. फाइन बेटा, अब फोर्थ एंट्री देखिए, जिसपे हम पहले आ गए थे, आई एम सॉरी फॉर दैट. लेट्स सी फोर्थ एंट्री नाउ. गुड्स वर्थ रुपीज 20,000 एंड कैश वर्थ रुपीज 5,000 वर गिवन अवे एज चैरिटी.
जब हम चैरिटी में सामान देते हैं तो एंट्री करते हैं, जब हम गुड्स देते हैं किसी को चैरिटी में तो एंट्री करते हैं चैरिटी अकाउंट डेबिटेड टू परचेजेस अकाउंट। लेकिन हमने गुड्स के साथ साथ कैश भी दिया है तो हम क्या एंट्री करेंगे, चैरिटी अकाउंट डेबिटेड 25,000 टू कैश अकाउंट 5,000 टू परचेजेस अकाउंट 20,000, फाइन। एंड फाइनली द नरेशन विल बी गुड्स एंड कैश गिवन अवे एज चैरिटी, फाइन। अंडरस्टूड बेटा? नाउ सी नेक्स्ट एंट्री इज, दे आर सेइंग कैश 4 रुपीज 1 लाख वर स्टोलन फ्रॉम आयरन सेफ ऑफ द ट्रेडर्स। दे आर सेइंग कि बिजनेस में से कैश चोरी हो गया। तो जब भी बिजनेस में से गुड्स चोरी होते हैं तो क्या होता है, लॉस बाय थेफ्ट अकाउंट डेबिट टू परचेजेस। लेकिन जब कैश चोरी हो जाए तो क्या होगा एंट्री, लॉस बाय थेफ्ट अकाउंट डेबिट 1 लाख टू कैश अकाउंट, क्योंकि कैश तो चोरी हुआ है ना, चला गया हमारे बिजनेस में से, जिसका कोई रिटर्न भी नहीं है, नहीं आएगा, चोरी हो चुका है, फाइन। तो लॉस बाय थेफ्ट अकाउंट डेबिट 1 लाख टू कैश अकाउंट सेम अमाउंट एंड द नरेशन विल बी कैश स्टोलन फ्रॉम द बिजनेस, फाइन। नाउ टोटल ऑफ द अमाउंट विल बी बेटा 2,78,000, अंडरस्टूड। सो नाउ योर होमवर्क इज, यू हैव टू डू दीज एंट्रीज इन योर स्पेयर नोटबुक, दीज क्वेश्चंस, फाइन, एंड अलोंग विद द रिवीजन ऑफ द इलस्ट्रेशन गिवन इन योर बुक ऑन पेज नंबर 9.41 फ्रॉम 9.38 टू 9.41, फाइन।